राम दोस्तों, ये गाड़ी है होंडा की ओरा। तो इसमें जो एक आवाज़ आ रही है, डायग्नोस करना। ये देखिए, ऐसी आवाज़ लग रही है कि मीटर के यहाँ से आवाज़ आ रही है। ये इसके बीच में से ये देखो, थोड़ा ये है ढलान। ये आ रही है। तो ये अपनी जो कॉलम आती है उसकी आवाज़ है। ये अपनी चौकड़ी में भी कोई प्ले नहीं है। ये जो आवाज़ आ रही है वो इसके बीच में से आ रही है। ये रहा अपना कॉलम, इसके बीच में कोई आवाज़ आ रही है। इसी को अपने डायग्नोस किया, चौकड़ी में कोई आवाज़ नहीं है, इसमें से आवाज़ लग रही है। तो इसको अपन खोल देते हैं। तो सबसे पहले अपने को ईयर बैग खोल देना है। ये निकल गया इसका मॉड्यूल, दोनों साइड के स्क्रू खोलना है। यहाँ का ये क्या, ये सॉकेट निकाल दिया है, इसको खोलना है। तो ऐसे पैर लगा लो दबा के, ठीक। तो ये बोल्ट खोल दिया और स्टीयरिंग को अपने को बिल्कुल सीधा रखना है। और इसकी जो सारे सॉकेट हैं वो निकाल देना है। और ध्यान रखिए ये घूमनी नहीं चाहिए। कई बार क्या है, बहुत से लोग इसको घुमा देते तो टूट जाती है। ये वायरिंग निकाल दी है। ये जो मॉड्यूल है इसके जो बोल्ट है ना वो अंदर साइड से खुलेंगे, तो बाहर लेके निकाल देंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। यहाँ से सॉकेट निकाल दो ये वाली, तो पूरा ये बाहर आ जाए ना, और बाहर लेके ये मॉड्यूल निकाल देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ओके। तो कॉलम खुल गया है, अब इसको रिपेयरिंग में दे देंगे। तो कॉलम रिपेयर होके आ गया है। अब अपन इसको पूरा फिटिंग करके फिर ट्रायल में जाते हैं। जो अपना प्रॉब्लम था वो सॉर्ट आउट हुआ कि नहीं हुआ, तो फिटिंग कर देता हूँ मैं। फिटिंग करके ट्रायल में लेके आए। अब आप डायग्नोस करना वो आवाज़ आ रही थी कि क्या आप भी आ रही है कि नहीं आ रही है। अभी स्कैनर नहीं मारा है, तो एक लाइट आ रही है, टक्सन लाइट। पहले जो आवाज़ आ रही थी ना कुटक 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 कुटक, वैसी कोई आवाज़ नहीं है अब। थोड़ा खड्डे वाले रास्ते में लेके चलते हैं। अभी थोड़ा आगे रास्ता उबड़ खाबड़ वाला आएगा तो हम दिखाते हैं। तो अपनी जो प्रॉब्लम थी वो सॉर्ट आउट हो गई है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। आप सभी को राम राम।